हमारे साथ जुड़े रहने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन दबाकर लेटेस्ट अपडेट पाइए। दोस्तों, आज हम आए हैं शहीद नगर भुवनेश्वर की स्ट्रीट फूड मार्केट में। ये मार्केट जो बिग बाज़ार है उसकी बिल्कुल अपोजिट में है। एड्रेस हमने डिस्क्रिप्शन में दे दिया है। ये मार्केट तो दोस्तों बेसिकली यहाँ के चिकन पकौड़ा के लिए फेमस है। आज हम चलते हैं यहाँ के एक शॉप बाबा साई पकोड़ा कॉर्नर। इस शॉप का ओनर का ये मानना है कि ये भुवनेश्वर में सबसे सस्ते दाम में सबसे अच्छा पकौड़ा सर्व करते हैं। तो चलिए आज हम टेस्ट कर